सेकेंड साउंड ऑफ वॉवेल ओ। इस वीडियो में हम वॉवेल ओ की दूसरी आवाज सीखने वाले हैं। दोस्तों, वॉवेल ओ की दूसरी आवाज होती है अ। दोस्तों, अब हम ऐसे कुछ शब्द देखते हैं जिनमें ओ इस अक्षर की दूसरी आवाज का उपयोग हुआ है। दूसरी आवाज है अ। चलिए शब्द देखते हैं। WORM। ओ की दूसरी आवाज होती है अ, इसलिए WORM का उच्चारण होगा वर्म। वर्म मतलब कीड़ा। उसी प्रकार WORD का उच्चारण होगा वर्ड। वर्ड मतलब शब्द। WORK का उच्चारण होगा वर्क। वर्क मतलब काम। उसी प्रकार MONK। दोस्तों, इस शब्द में भी ओ की दूसरी आवाज का उपयोग हुआ है। ओ की दूसरी आवाज होती है अ, और इसलिए MONK का उच्चारण होगा मंक। मंक मतलब साधु। उसी प्रकार SON का उच्चारण होगा सन। ओ की दूसरी आवाज अ, इसलिए SON का उच्चारण होगा सन। सन मतलब बेटा। उसी प्रकार WON उच्चारण होगा वन। TON उच्चारण होगा टन। थर्ड साउंड ऑफ वॉवेल ओ। ओ इस स्वर की तीसरी आवाज। नमस्ते दोस्तों, अब तक हमने सीखा ओ इस अक्षर को दो आवाजें होती हैं। पहली आवाज अ, बॉक्स वाली अ, और दूसरी आवाज अ, वर्ड वाला अ। अब हम ओ इस अक्षर की तीसरी आवाज सीखने वाले हैं। दोस्तों, ओ इस अक्षर की तीसरी आवाज होती है ओ, गोल्ड वाला ओ। ध्यान दीजिए, ओ की तीसरी आवाज होती है ओ, गोल्ड वाला ओ। चलिए अब हम ऐसे कुछ शब्द देखते हैं जिसमें ओ की तीसरी आवाज का उपयोग हुआ है। दोस्तों, ओ की तीसरी आवाज जो है ओ, शब्द है ROLL। तीसरी आवाज ओ होने के कारण शब्द का उच्चारण होगा ROLL, रोल। रोल मतलब जमीन पर गोल घूमना। उसी प्रकार POLL होगा पोल। TOLL होगा टोल। अगला शब्द देखते हैं SOW। दोस्तों, ध्यान दीजिए, इस शब्द में W साइलेंट है और O की तीसरी आवाज मतलब O का उपयोग हुआ है, और इसलिए SOW उच्चारण होगा सो। सो मतलब बीज बोना। उसी प्रकार LOW होगा फिर लो। ROW रो। TOW टो। उसी प्रकार CROW क्रो। क्रो मतलब कौवा। BLOW ब्लो। ब्लो मतलब फूंकना। और SNOW स्नो। स्नो मतलब बर्फ गिरना। फोर्थ साउंड ऑफ वॉवेल ओ। ओ इस स्वर की चौथी आवाज। नमस्ते दोस्तों, अब तक हमने ओ की तीन आवाजें सीखी। पहली आवाज अ, दूसरी आवाज अ, तीसरी आवाज ओ, और अब इस वीडियो में हम ओ की चौथी आवाज मतलब आ, इससे बने शब्द कैसे पढ़ने हैं वह देखने वाले हैं। दोस्तों, ध्यान दीजिए, ओ की चौथी आवाज होती है आ, इसलिए COW जिसमें ओ की चौथी आवाज का उपयोग हुआ है उसका उच्चारण होगा काव। ध्यान दीजिए, COW काव। काव मतलब गाय। उसी प्रकार NOW नाव, WOW वाव, HOW हाव और BOW बाव। अगला शब्द देखते हैं OWL। दोस्तों, ध्यान दीजिए, OWL में भी ओ की चौथी आवाज का उपयोग हुआ है, और इसलिए OWL का उच्चारण होगा आउल। आउल मतलब उल्लू। दोस्तों, इस वीडियो में हमने ओ इस अक्षर की चौथी आवाज मतलब आ से बने शब्द कैसे पढ़ने हैं वह सीखा। चलिए यह वीडियो दोबारा देखते हैं और ओ की चौथी आवाज और उससे बने शब्द कैसे पढ़ने हैं वह सीखते हैं।